एवरीवन, डे 6 ऑफ न्यू कार बाइंग टिप्स। एक्सपेंड योर सर्च एरिया। सिर्फ अपनी सिटी के डीलरशिप्स पे डिपेंड मत रहो। कभी कभी 50 से 100 किलोमीटर दूर वाले डीलरशिप्स में वही कार सस्ते मिल जाती है। स्मॉल टाउन्स या स्टॉक क्लियरेंस वाले शोरूम्स में प्राइस लो होते हैं। एक बार ट्रेवल करने से 20 से 50 हज़ार तक का डिफरेंस पड़ सकता है। थोड़ा सर्च बड़ा करो, बड़ा फायदा होगा। और ऐसे ही स्मार्ट हैक्स के लिए हमें फॉलो जरूर करो। थैंक यू एवरीवन।